क्या अपराध किया आपने कि यहाँ आना पड़ा? महाराज जी सबसे छोटा सा केस है हमारा। क्या? ट्रेन के डब्बे में 72 लोगों को नींद की गोलियां खिला दी थी। अरे ये छोटा सा अपराध है आपका। तो नहीं गुरुजी, पहला अपराध है, कर दिया तो गलती हो गई है। पर ये पहला नहीं, वो 70 लोगों को गोली दे दी। तो नींद की गोलियां कैसे मिला दी आपने? हमने डाल दी थी, गोलियां आती हैं नींद की, तो हमने मिला के चले गए थे। हाँ। सब लोग सो गए थे। फिर क्या हुआ? हमने माल ले लिया।